So hello everyone and welcome back to my YouTube channel guys. So this is me Priya and I welcome you all into today's video. So guys, today's video will be gonna excited for us, and yeah, because we the PG friends are going to Bird Sanctuary in Chandigarh, and yeah, I'm just fed upping with this all here, but fashion is so compulsory for all the girls. So yeah, this is so common and all. So yes, today's video will gonna be so excited. It's gonna be so long, I guess. I don't know about that. So today's my outfit is looking so epic. Means I haven't expected that from my outfits, but yeah, it was truly amazing. So I'll talk about my outfit later. But today I just want to say that this Bird Life Sanctuary is a random plan which gonna be success today. So yeah, it's gonna be so interesting, and if I'm saying so interesting, and it's so interesting for us. Many of the girls are getting ready for outing. So yeah, girls take too much time to take to dressing up and to be a very hot sexy mama. So yeah, it's gonna be take so much time. I guess I am ready of my own. I'm ready, and yeah, I'll talk about my outfit, and let's get back to the video. Stay tuned and watch our full video with the full gist, and please support us by subscribing to the channel, and if you like this video, give this video a great thumbs up so that it gives me more motivation to make such videos afterwards. And if you are gonna note some of the points that I missed, so just write down in the comment section given below, and I'll make sure that I will add this thing in my another video. So get back. So guys, for my outfit today, I'm just wearing this blue jeans shirt and with some black turtleneck, and yeah, with this bag so that I will be no worries about my cash. And this blue denim is so amazing to look, and just break me down my look and I'll be selling for you. For the accessories, I'm just wearing this ring that named as King because I'm the king of my own, and this is so amazing ring I can, and yeah, some of this ring as well, with some of this locket that I borrowed, means I have taken from this offline stores, and this locket that I bought from the Kedarnath markets, and this humki that I bought from Nagar. So it's gonna be so epic. सो गाइस, हम जस्ट निकले भी नहीं थे और यहाँ पर हमारी छत के ऊपर इतने सारे पैरट्स घूम रहे थे. दैट इज़ ट्रूली एपिक एंड आई ट्रूली लव दैट. हमें ऐसा लग रहा था कि दे आर सेइंग अस कि यार तुम बाहर क्यों जा रहे हो, हमें ही देख लो. सो गाइस, मेरे फ़ोन करने का टाइम नहीं था, तो इसलिए हम गए द ऑटो में, एंड इट इज़ ट्रूली एक्साइटेड और हम पहुंचने वाले थे. सो गाइस, जैसे ही हम वहाँ पे पहुँचे, दैट इज़ द टिकट काउंटर, एंड यू कैन सी द रश ओवर देयर कि वहाँ पे कितनी ज़्यादा भीड़ है. एंड नाउ दिस इज़ द मेन्यू, और यू कैन से द टिकट प्राइजेस दैट वी आर गोइंग टू विटनेस. सो यहाँ पर सबसे मिनिमम 30 रुपीज़ की टिकट है, एंड देन 50 एंड देन 100, 30 फॉर चिल्ड्रंस एंड ऑल. सो ये काफ़ी अफोर्डेबल पिकनिक्स होगी आप सबके लिए. यू कैन श्योरली गो दैट. अभी हम अंदर आ चुके हैं, और ये मैं गिरने वाली थी. सो गाइस, द मोमेंट यू आर इनसाइड ऑफ इट, यहाँ पर काफ़ी अच्छे फ़ोटोज़ खिंचवाने के लिए आपको स्टेशंस मिल जाएंगे. मतलब आप यहाँ पे बहुत अच्छी ज़्यादा फ़ोटोज़ खिंचवा सकते हैं, एंड या मेजॉरिटी ऑफ द पीपल आर टेकिंग फ़ोटोज़ फ्रॉम देयर, और ये काफ़ी अच्छा था. एंड नाउ ये है मेरी शेडो, और इसके साथ ये है उसका एंट्रेंस जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत है.
दैट इज़ ट्रूली ब्यूटीफुल। और यहाँ पे एंटर करते ही हमें एक जंगल जैसी वाइब मिली है कि या हम पूरे जेस्ट में आ चुके थे दैट या वी आर गोइंग टू विटनेस समथिंग सो एपिक। एंड थोड़े से आगे चलते ही वी हैव सीन दिस चेकलिस्ट जिसमें कि हमारे पास सारे उन पिजन्स और बर्ड्स के नाम हैं जो कि हम आगे जाके विटनेस करने वाले हैं। एंड या दैट इज़ ट्रूली अमेजिंग बिकॉज यहाँ पे आपको पहले ही पता चल रहा है कि आप कौन कौन से विटनेस करने वाले हो। तो यहाँ पे अंदर आते आते बहुत ज़्यादा अच्छा इन्वायरमेंट है और काफ़ी अच्छा जो है वो बर्ड्स को रखा गया है। और अब मैं ज़्यादा बोलूँगी नहीं, अब आप वीडियोस को आगे देखना स्टार्ट करें। सो गाइस, ये पहली बर्ड जो हमें दिखी है दैट इज़ डोमेस्टिक मस्टिक बर्ड। डक करके कुछ ऐसे था एंड या उनके लिए सारी फैसिलिटीज़ थी, उनके लिए पानी रखा हुआ था, उनके लिए हट्स रखे हुए थे एज कम्पेयर टू। और ये अलग ही स्टंट कर रहा था भाई। सो गाइस, अभी हमने जो बर्ड देखी है वो ये वाली थी। ये बतख ही है। So, कैसे हो? तो ये देखो, ये बनी देख रहा है, वो देखो क्या कर रहा है। इसीलिए वो चलो चल रहे हैं। सो गाइस, आफ्टर दैट हमें ये मिले हैं स्वान। और यहाँ पे वैलेंटाइन वीक के टाइम पर काफी ज़्यादा कपल अपनी फोटोज खिंचवाते हैं। So guys, after all that, we're gonna witness this amazing water and this is so epic. You must watch that. So guys, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मतलब plants भी हैं और it's gonna be so interesting for us. Auditorium in sync. अरे हम भी थे। वेरता और अदिति बड़ा स्लो काम करते हैं। ये इधर कुछ So guys, the next bird we have all have witnessed is the bird that is the birds की जो बस की खाना I don't have to pronounce it और मुझे काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ रहा था वो देखने में। एंड नाउ इट इज़ काफ़ी फोकस करने के बाद मतलब कैमरे में इतना अच्छा फोकस नहीं होता जितना कि एक्चुअल आइज़ में दिखा था। सो या और ये है उस बर्ड्स की थोड़ी स्पेसिफिकेशन कि वो बर्ड कैसा है कैसा नहीं है। ये अच्छा है कि मतलब आपको हर बर्ड्स की एक स्पेसिफिकेशंस बाद में दिख जाएंगे कि वो एक कौन से हैबिटेट में रहते हैं और कौन क्या क्या खाना खाते हैं, सो दैट यू आर वेल अवेयर ऑफ दैट कि वो क्या क्या उनका हैबिटेट और क्या क्या खाना का प्रोसीजर है। So guys, after entering this entrance of this aquatic, there is ये chain वाली entrance and यहाँ पे 2 लेवल हैं इसके, so that the birds could not escape from there। और 2 या 3 layers हैं और जब भी हम यहाँ एक लेयर से गुजर रहे थे we have to make sure कि वो chains वापस हमें ना लग जाए। and the interior view is so epic। I am sure कि आपको यहाँ पे आना चाहिए। आप व्यू देखो बस, मैं कुछ नहीं बोलूँगी। अच्छा, तो वीडियो बनानी ना? और पोस्ट कोई
हाँ यार, एक और झरना आ गया। हाँ एक और झरना। एंड आफ्टर विटनेसिंग ऑल दैट हमने लिया यहाँ से एग्जिट, और उसमें भी अगेन यहाँ पे 3 चेन लेयर्स हैं जिसके लिए यू हैव टू क्रॉस, और यहाँ पे बहुत प्रिकॉशंस के साथ आपको चलना पड़ेगा सो दैट वो चेन कहीं आपको ही ना लग जाए, सो बी श्योर अबाउट दैट। So guys, after witnessing all that aquatic stuffs and all, we are here at again with 3 chambers, 3 layers of chains. We are there at the terrestrial birds up next. So yeah, उनको भी उसे chains के through कर रखे, and now it is like truly original videos that I captured. इसमें कोई edit नहीं होगा अब। उसे यही है ना एक? ये बहुत सुंदर लगते हैं। यार आवाज़ कितनी अच्छी लग रही है, पीसफुल लग रही है काफ़ी। तोता ना उठाने से देखिए रही। So guys, after visiting all the terrestrial birds, we rushed towards the outer gate, और यहाँ पर जो है यहाँ पर इन हैंड आपको पैरट्स और जो बर्ड्स हैं उनके साथ एक टाइम स्पेंड करने का टाइम मिलेगा। और दो हमने उसके लिए टिकट खरीद लेनी थी, तो हम बाहर की तरफ निकल चुके थे। एंड या मेरे पाँव में चेन लगने वाली थी, तो मैं काफ़ी मतलब प्रिकॉशन के साथ यहाँ पे चलना है, क्योंकि आपके पाँव में बहुत हेवी चेन्स लग सकती हैं। तो safety in your hands, so please. So guys, this trip is gonna be so amazing, and यहाँ पे बहुत सारे ऐसे मतलब हमें बर्ड्स है कि जो काफ़ी टाइम से मैंने नहीं देखे थे पर काफ़ी टाइम से नहीं देखे थे, क्योंकि मोस्टली ये सब उत्तराखंड में ही मिलते हैं। बट या और फोटोज इतनी अच्छी आई है कि पूरा एल्बम भर चुका है। हमने बनाया है स्लो मोस वगैरह सब बनाए हैं, मज़े किए हैं। इन शॉर्ट तो आप भी अगर जब आओगे तब यहाँ पे काफ़ी मज़े होंगे। और ये क्या है, एक्सोटिक का सूवेनियर शॉप।
आगे चलकर देखते क्या ये क्या है। सो गाइस आफ्टर दैट टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स यहाँ पे एक शॉप है जहाँ से आप अपनी मेमोरीज के लिए कुछ भी जो है आप खरीद सकते हैं। मग्स, टी शर्ट सब कुछ मिल जाते हैं यहाँ पे। और उसके बाद भी राष्ट्रवर्ड्स कैफेटेरिया जहाँ से हमने कुछ खाया तो नहीं, बट देन ऑल्सो वी गो देयर और देखते हैं वहाँ का मेन्यू वगैरह। तो ये है वहाँ का कैफ़े और ये है वहाँ का मेन्यू जो कि मुझे थोड़ा सा रीज़नेबल लगा जस्ट फॉर दैट प्राइस। सो ठीक है, मतलब क्वांटिटी भी ठीक ही थी एज़ कम्पेयर टू अदर, मतलब जो मैंने प्लेट्स में देखी थी तो उसमें क्वांटिटीज़ भी काफ़ी अच्छी थी। सो यू कैन ट्राई थे, बट हमारा कहीं और जाने का प्लान था इसलिए वी डिनाइड दैट। So guys, with all that we rushed towards the outside gate और यहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब धूल मिट्टी उड़ रही थी, तो जितने भी हेयर वॉश किए थे वो सारे धूल मिट्टी में बराबर हो गए थे। तो हे गाइस, हम लोग प्रिया के पीजी में रहते हैं। हाँ, प्रिया ब्लॉग बना रही है, उसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो और बाकी ब्लॉक कर दो। ये प्रमोट नहीं कर सकते तो वो कर रही है ये बिल्कुल बॉयकॉट। हमारे पीजी में एक लड़की रहती है, उसको ऑफेंस में हम लोग पूछे कि आप क्या कहना चाहती हैं? आप क्या कहना चाहती हैं? अभी हम डिप्रेशन में, अभी हम कुछ आप क्या कहना चाहती हैं? कुछ नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह डिप्रेशन में भीड़ देख ये अब क्यों है। सो गाइस एग्जिट के बाहर आप देख सकते हो कितनी भीड़ थी, बहुत ज़्यादा भीड़ थी। और यहाँ पर 2 वे भी शायद रास्ता 1 वे में ही था, तो बहुत ज़्यादा भीड़ थी। एंड देन वी रश टुवर्ड्स सुखना लेक, आवर नेक्स्ट डेस्टिनेशन। उसके लिए हमने पकड़ा एक ई रिक्शा एंड वी डायरेक्टली goes towards the Sukhna Lake, and that experience is truly amazing. Just it is unbelievable for myself too. सो गाइस, अभी ना हमारा जस्ट अभी प्लान बना कि हम सुखना लेक आते हैं, तो अभी हम सुखना लेक पहुँचे हैं एंड या अभी देखते हैं आगे आगे चलकर। सो यहाँ पे ना सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि व्हाट यू ऑल गोना विटनेस राइट ओवर हियर। यहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा और यहाँ पर आपकी जो है मार्केट स्ट्रीट पास नहीं है, सो दैट इफ़ यू आर विलिंग टू ईट, ड्रिंक और यू नो जस्ट गेट एनीथिंग, तो ये यहाँ पे पॉसिबल है। और यहाँ पे है सुखना लेक का वो पहाड़ जो कि काफ़ी एपिक है इस वाले मौसम में। एंड दिस इज़ द फास्ट फूड कॉर्नर जहाँ से हमने ख़रीदा था। यहाँ पे रीजनेबल प्राइस भी है, तो इफ़ यू वांट। और जाते जाते यहाँ पे मोमोज वाली शॉप्स और यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ भी, इन शॉर्ट यहाँ पे भीड़ रहती है। एंड नाउ यू कैन वॉच दिस होल सीनरी। और मैं अभी कुछ नहीं बोलने वाली। सो गाइज आफ्टर दैट सुखना लेक यहाँ पर बच्चों के लिए बहुत अच्छे स्विंग्स हैं। एंड आफ्टर दैट आई विश कि काश मैं एक बच्चा होता। एंड या दैट इज़ माई रिग्रेट। और इन सब के बाद वी रश टू आवर हाउस और आज का दिन बहुत ज़्यादा हेक्टिक था। सो गाइज थैंक यू ऑल फॉर वॉचिंग दिस वीडियो टिल द एंड। मिलते हैं नई ब्लॉग के साथ। What?